فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صل على محمد وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يعدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المسدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين عاني أبا القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد قال الحكيم في قرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما صلوات التماس ہے ایک سورہ فاتحہ تین مرتبہ سورہ اخلاص حاضرین مجلس کے مرحومین شہداء ملت ذوی الحقوق جن کے حق ہماری گردنوں پر ہیں قومی خدمت گزار مرحومین اور آج ہم جمع ہوئے ہیں اپنے عزیز سید وقار حسین زیدی ابن سید زبار حسین زیدی کی مجلس ترحیم کے لیے گزارش ہے ایک سورہ فاتحہ سید وقار حسین زیدی ابن سید زبار حسین زیدی کی مغفرت کے لیے تلاوت فرمائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم صل على محمد وعلى محمد کمیل کاظمی بیمار ہیں آپ کے ذہنوں میں بھی جو بیمار ہیں ان کی شفا یابی کے لیے بلند تر صلوات پڑھیں اللہم خان صاحب آ گیا جی بخاری صاحب آ گیا جی ہے ایک صلوات اور ہدیہ کریں گے نبی کے سورہ مبارکہ نساء کی 54 آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے ماہ مبارک ہمیں چھوڑ کر جا رہا ہے مگر اپنی اہمیت سمجھا کر بھی جا رہا ہے
ماہ مبارک ہمیں چھوڑ کر ضرور جا رہا ہے، مگر اللہ سے ملنے اور بات کرنے کا ڈھنگ بھی سکھا کے جا رہا ہے۔ اس مہینے نے ہمیں بہت سی چیزوں کی طرف متوجہ کیا جو ہم اس سے پہلے نہیں تھے، لہذا اسے شان سے رخصت کیا جائے، اور ایسے رخصت کیا جائے کہ یہ آئندہ آنے کی خواہش کرے۔ صلوات پڑھ لیں ذرا محمد والا۔ ارشاد حضرت حدیت سورہ مبارکہ النساء آیت نمبر 54، ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ، یا حسد کرتے ہیں ان سے جنہیں اللہ نے اپنے فضل سے عطا کیا ہے۔ بھائی اہل بیت کے ساتھ یہ کیوں ہوا، وہاں کیسے ہوا، اس نے یہ کیوں کیا، ان سارے سوالات کا جواب یہی آیت ہے۔ یہ میرے بچے، یہ میرے جوان جب سوال کرتے ہیں کہ ابھی تو نبی کی رحلت کو 3 دن گزرے تھے، یہ سیدہ کے دروازے پہ لکڑیاں کیسے آ گئیں؟ یہ جوان سوال کرتا ہے کہ ابھی تو 50 سال گزرے تھے کہ کربلا کا واقعہ کیسے ہو گیا؟ یہ جوان سوال کرتا ہے کہ ابھی تو 40 سال گزرے تھے، مولا علی کو ایسے کیسے مار دیا؟ یہ جوان سوال کرتا ہے کہ ابھی تو 25 سال گزرے تھے کہ اس گھر کے ساتھ یہ سب کچھ کیوں ہو گیا، ایک صدی بھی نہیں گزر پائی، اہل بیت کے ساتھ یہ سب کچھ کیوں ہوا؟ ایک ہی سبب ہے، مجبور انسان کے پاس سوائے حیوانیت دکھانے کے کچھ اور نہیں ہوتا۔ یہ آیہ کریمہ ایک مرتبہ آپ سن لیجئے اور اس کے بعد اس کی تفسیر پر غور کریں گے۔ ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ، یا حسد کرتے ہیں ان لوگوں سے، غور کریں گے بھائی، میں لاہور میں مجلس پڑھ رہا ہوں، میرا پرانا علاقہ ہے، میں جتنا کراچی کا ہوں اتنا ہی لاہور کا ہوں، میری ریاضت میری محنت شاید لاہور کی زیادہ ہے۔ ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ، یا حسد کرتے ہیں ان سے کہ جنہیں اللہ نے اپنے فضل سے عطا کیا ہے۔ نہ اللہ یہاں حسد کرنے والوں کا نام بتا رہا ہے، اگر اللہ مجرموں کے نام بتا دے تو یہ مجرموں کو اہمیت دینے کے مترادف ہے۔ بھائی قرآن سے حکمت سیکھیں، قرآن سے دانائی سیکھیں۔ ہم جب اپنے دشمن کا نام لیتے ہیں تو دشمن اہمیت پا جاتا ہے، اہل بیت کا دشمن اس قابل ہی نہیں ہے کہ اس کا نام لیا جائے۔ یہ اس قابل کہاں ہے کہ اللہ اس کا نام لے، اور یہی حکمت ہمیں سکھائی جا رہی ہے، خبردار اپنے دشمن کو اہمیت نہ دینا۔ جو قومیں، جو لوگ، جو افراد، جو گروہ کو، جو جماعت، جو قوم اپنی دشمن کو اہمیت دیتی ہے وہ گویا اس کو تسلیم کرتی ہے، اور دشمن کا تسلیم کرنا ہی ہار ہے۔
और सबसे बड़ी जीत यह है कि दुश्मन को दुश्मन तस्लीम ही ना किया जाए। तुम्हारी इतनी हैसियत नहीं है कि हमारी दुश्मनी का सलावात पढ़ेंगे मोहम्मद व आले मोहम्मद। यही मैं अपने इन बच्चों और जवानों को नसीहत करूंगा कि अगर आपकी किसी के साथ कोई परखाश है, कोई तनाव है, कोई खिंचाव है, कोई मसला है, और अगर वो अपना है और गलत फहमी की बुनियाद पर ऐसा कर रहा है तो उससे प्यार करना है, मोहब्बत करनी है, उसको जाकर गलत फहमी दूर करनी है। लेकिन अगर वो अपना नहीं है, यानी अपना बेमाना जो मैच कर रहा हूँ, तो फिर उसको अहमियत भी नहीं देनी। तवज्जो चाहूँगा, अल्लाह जितना अहले बैत के दुश्मनों को जलील करता है ना, सारी दुनिया के शिया मिलकर भी अगर लानत का नारा लगाएं तो उसका दम नहीं बनेगा। यानी हम सब मिलकर भी अगर उनसे तबर्रा और लानत का ऐलान करें तो वो ताकत नहीं बनेगी जो अल्लाह ने अहले बैत के दुश्मनों को जलील किया है। सुना दूं आपको अल्लाह ने कैसे जलील किया है। अल्लाह ने अहले बैत के दुश्मनों को देखिए कैसे जलील किया है। युरीदूना लियुत्फिऊ नूरल्लाह बिअफवाहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरे। कुछ लोग हैं जो फूंकों से अल्लाह का नूर बुझाना चाहते हैं। अहले बैत के दुश्मनों की सारी ताकत को अल्लाह ने फूंक बोला है। इससे ज्यादा और क्या जलील करेगा। पैसा, दौलत, तवानाई, हुकूमतें, इन सबको अल्लाह फूंक बोल रहा है। फूंक, ये इस काबिल ही नहीं है कि इनका तस्करा किया जाए। हाँ, जितना अहले बैत का तस्करा होता चला जाएगा इतना खुद ब खुद अहले बैत के दुश्मनों के बारे में भी एहसास, जो दूरी का एहसास है, वो बढ़ता चला जाएगा। यानी अगर किसी को ये बात समझ में आ जाए कि मौला अली अलैहिस्सलाम की अज़मत क्या है और ऐसे बाअज़मत के साथ ये हुआ, तो ये मुमकिन ही नहीं है कि अली के साथ ये करने वाले से कोई प्यार करे। अम यहसुदून अन्नास अला मा आताहुमुल्लाह मिन फज़ले, या हसद करते हैं उनसे कि जिन्हें अल्लाह ने अपने फजल से अता किया है। अल्लाह ने फजल से अता किया है। अली का इल्म अल्लाह का दिया हुआ है, अली की सखावत अल्लाह की दी हुई है, अली की गैरत अल्लाह की दी हुई है, अली का सारा सरमाया अल्लाह का दिया हुआ है। और जिससे कोई ले और उसे याद रखे तो इसी कैफियत को अली कहा जाता है। बड़े बड़े लोगों ने मुझे और आपको, अगर हमारी मजलिस अच्छी सुन ली जाए और अच्छे बयान हो जाए और फलां कौमी मसले में हम कोई तीर मार लें तो लोग बड़ा तारीफ़ी कलिमात से हमें, मैं लफ्ज़ कह रहा हूँ, चढ़ाते हैं जी। उस वक्त में कभी कभी एहसास होने लगता है और बाल बराबर एहसास होने लगता है कम से कम कि हम कुछ हैं। लेकिन मौलाए कायनात ने तो ये रास्ता ही बंद कर दिया। अगर कभी तुमसे कोई कारनामा हो जाए तो मौला ने अपने बच्चों को कहकर कहा कि मैं अपने चाहने वालों को ये नसीहत कर रहा हूँ, अगर तुम कुछ कर जाओ तो वालमु अन्न नस्र मिन अल्लाह, जान लो कि कामयाबी अल्लाह की तरफ से है, तुमने कुछ नहीं किया। ये हाथ पैर सालिम है, सलवात पढ़ ले जरा मोहम्मद वाले। ये हाथ पैर सालिम ना होते तो तुम ये कैसे करते। ये तुम्हारा दिमाग काम ना कर रहा होता तो तुम ये कैसे करते। ये सब कुछ अल्लाह की तरफ से है। हम तो इतने मजबूर हैं। मैं आयतुल्ला खुमैनी का एक खिताब सुन रहा था, वो फरमाने लगे कि अल्लाह अगर एक लम्हे के लिए भी हमसे तवज्जो हटा ले, तवज्जो, इस तरह की गुफ्तगू उराफा किया करते हैं, आरिफ लोगों का लहजा है ये, फरमाते हैं कि अगर अल्लाह एक लम्हे की तवज्जो भी हमसे हटा ले तो हम इतने मजबूर हैं कि अपना नाम भी भूल जाएंगे। यानी हमसे कोई पूछेगा आपका नाम क्या है तो हम इसी पे परेशान होंगे कि हमारा नाम क्या है और वजह क्या हो रही होगी, अल्लाह ने तवज्जो हटा ली। आयतुल्ला जवादी अमली फरमाते हैं कि अल्लाह की तवज्जो मुसलसल रहना, ऐसे तशबीह दी उन्होंने कि जैसे नौजाद बच्चा जिसकी गर्दन ठहरी भी नहीं होती, उसकी गर्दन ढलक रही होती है, और माफ कीजिएगा
मतलब जैसे कबूतर की गर्दन ढलक रही होती है ना, मुसलसल हिल रही होती है, ये नवजात बच्चे की गर्दन हिल रही होती है। और एक लम्हे की गोद में उठाने वाले की बेतवज्जोही उसकी गर्दन को भी तोड़ेगी और वो उसे भी ज़मीन पर गिरा देगी। तो जैसे उस बच्चे पर मुकम्मल तवज्जो की जाती है, ऐसे ही अल्लाह अपने वलियों पर मुकम्मल तवज्जो करता है। सलवात पढ़ लें जरा, मोहम्मद व आले मोहम्मद। लिहाजा तवज्जो चाहूंगा, यहां अल्लाह दुश्मनों का नाम नहीं ले रहा, हसद करने वालों का नाम नहीं ले रहा, मगर ऐलान कर रहा है कि अला मा आताहुमुल्लाहु मिन फज़ले, उन चीजों से कि जिन्हें अल्लाह ने उन्हें अपने फजल से अता किया है। भाई जब अल्लाह ने दिया है तो तुम अल्लाह से बात करो ना। इसी मजलिस के लिए ले लीजिए, मेरे भाई विकार साहब मरहूम के बच्चों ने, मेरे अजीज मेरे छोटे भाई जनाब अली ने, नकी भाई के फर्जंद ने, मुझे ये कोई 20-25 दिन पहले, शायद उससे भी ज़्यादा वक्त हुआ, जब इस मजलिस का इसरार किया फरमाया, और मेरे लिए यहाँ पहुँचना आज आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि कदर मुश्किल था, लेकिन इस खानवादे की खिदमात और तो कैसे मैनेज किया और हाज़िर हुआ। तो अब अगर मेरे यहाँ बैठने पे कोई दिल छोटा करे कि भाई क्या कि क्या भाई हम नहीं थे जो तुमने इनको बुला लिया, तो भाई आप मुझसे दिल क्यों छोटा कर रहे हैं, आप बुलाने वाले से बात करें। अगर अल्लाह ने उन्हें अपने फजल से दिया है तो तुम अली के दुश्मन क्यों हो गए? सलावात पढ़ेंगे मोहम्मद व आले मोहम्मद। अली मौल अली मौला का मुखालिफ, जरा कान खोल के सुन ले कि तू अल्लाह का मुखालिफ है। जो जो मौलाए कायनात और अहले बैत इस्मत तहारत से दुश्मनी करता है, की है, और दरवाज़ा तो शैतान ने सबके लिए खोला हुआ है, अगर आगे भी करनी है तो जान ले कि तुम्हारी दुश्मनी इनसे नहीं है, उससे है जिसने इन्हें अपने फजल से अता किया है जी। अच्छा, यहाँ अल्लाह ने पहले कहा कि अलामा आताहुमुल्लाहु मिन फज़ले, जिन्हें अल्लाह ने अपने फजल से अता किया है। अब जरा लहजा बदला, तहदी, चैलेंज, रोब, जलाल, फकत आता है ना, हमने दिया है। पहले हिस्से के अंदर कहा अल्लाह ने अपने फजल से अता किया है, जैसे खबर दी जा रही हो, यानी खबर तो दी जा रही है, खबर पहुंचाने वाला कौन है, वो देने वाला कौन है? खुद अल्लाह कह रहा आता है ना, फकत आता है ना, हमने दिया है। किसी को अगर इनका बिगाड़ना है, इनका नुकसान करना है तो वो मुझसे बात करे, किसी को अगर अहले बैत अच्छे नहीं लगते तो मुझसे बात करे। और अहले बैत के बुग्ज़ में तो इंसान की क्या हैसियत, जब अल्लाह ने इतने बड़े इबादत गुजार को शैतान बना दिया, जो फरिश्तों के साथ खड़ा था जी। रिवायत मेरे जहन में आ रही है, मैं रोज़े की हालत में एहतियात से काम लूँगा, आप सब रोज़े से हैं और अय्याम एहतियात के अय्याम हैं। सलवात पढ़ लें जरा मोहम्मद वाले मोहम्मद। फ़कत आतैना आला इब्राहिम, हमने अता किया है आला इब्राहिम, आले इब्राहिम को, अल किताब वल हिकमा, हमने आले इब्राहिम को किताब और हिकमत अता की है। अच्छा, मैं आयत अभी पूरी नहीं हुई है। हमने आले इब्राहिम को किताब और हिकमत अता की है। किताब पर अलिफ लाम लगा हुआ है। मदरसे में मजलिस पढ़ रहा हूँ, चंद तालिब इल्म भी, अरबी ग्रामर के चंद तालिब इल्म भी तशरीफ़ फरमा हैं। अलिफ लाम की कम से कम दो किस्में हैं, या अलिफ लाम जिन्स या अलिफ लाम तारीफ़।
यानी मारिफा के लिए या इस्तकराक के लिए। अगर अलिफ लाम की इस किताब के ऊपर अलिफ लाम जिन्स मुराद लें तो एक हुस्न बनेगा, और अलिफ लाम तारीफ़ मुराद लें तो एक और हुस्न बनेगा, यानी दोनों सूरतों में फजीलत अली ही की है जी। अगर अलिफ लाम जिन्स मुराद लें तो अल्लाह ये कह रहा है कि हमने हर किताब इन्हें दी है, यानी सिर्फ कुरान इन्हें नहीं दिया है, तौरात भी दी है, जबूर भी दी है, इंजील भी दी है। इसे समझने के लिए क्या मुश्किल बात है कि नबी की गोद में आकर अली कहें कि तौरात सुनाऊं, जबूर सुनाऊं, इंजील सुनाऊं, सलवात पढ़ेंगे मोहम्मद व आले। अब पढ़ेंगे आतैना आला इब्राहिम अल किताब। अगर जिन्स मुराद लें तो तौरा, जबूर, इंजील, कुरान, सुहूफ़ मूसा व इब्राहिम, आसमानी सारी किताबें, उन सब के हामिल अहले बैत हैं। लिहाजा इनके लिए कोई बात नहीं है। लौ सुन्नियत ली अल विसादा, कुर्बान जाए मौला अली के इस फरमान पर, लौ सुन्नियत ली अल विसादा, अगर मेरे लिए मसनद कजावत को बिछा दिया जाए, लफ्ताह तो आहला तौरात बे तौरात हिम, वाहला इंजील बे इंजील हिम, वाहला कुरान बे कुरान हिम, मैं तौरात वालों का फैसला तौरात वालों के मुताबिक करूँगा, इंजील वालों का फैसला इंजील के मुताबिक करूँगा, कुरान वालों का फैसला कुरान के मुताबिक करूँगा, और तौरात, जबूर, इंजील, कुरान पुकार कर कहेंगे जो फैसला अली का है वही हमारा है। अल किताब यानी जिन्स मुराद है। हर किताब जो अल्लाह ने किताब बनाई है वो इनके पास है, बल्कि बहुत सारी तो और ऐसी चीज़ें हैं जो इनको, जो हमें नहीं पता कि उनकी हकीकत क्या है जी। मसलन सहीफ़ा फातिमिया क्या है, मसलन जफर क्या है। इमाम से सवाल हुआ, इमाम ने फरमाया ज़रा एक लम्हे के लिए रुको। आप अंदर गए और शायद एक लम्हे से पहले तशरीफ़ ला के जवाब दिया। पूछने वाले ने कहा मौला आपने ये क्या, आपने उसी वक्त जवाब क्यों नहीं दिया। फरमाया मैं जफर से देख कर आया हूं कि इसका जवाब क्या है। जफर वो एक इल्म का जखीरा है। ये जफर, ये इल्म जफर, ये हाथ वात और लकीरें देखने वाले की बात नहीं कर रहा। जफर एक किताब है जी। सहीफ़ा फातिमिया एक किताब है। हमने अच्छा, अगर अब इस्तिग़राक लें मुराद तो ये, और मारिफा अगर मुराद लें तो फिर मुराद कुरान है, यानी ख़ास किताब। अच्छा, ख़ास किताब कौन सी है? ख़ास किताब वो है कि ला रतबिन वला याबिसिन इल्ला फी किताबिन मुबीन। ये ख़ास किताब भी वो है कि कोई खुश्को तर नहीं है जो इसमें बयान ना हुआ हो। तो हर चीज़ का इल्म इनके पास। आतैना आले इब्राहिम अल किताब वल हिक्मा, और हमने इनको हिकमत भी दी है। हिकमत से मुराद नबूवत है। हमने यहाँ कुरान किताबें भी उतारी हैं और हमने यहाँ हिकमत यानी नबूवत भी दी है। अब यहाँ भाई मैं दिक्कत चाहूँगा, कुरान फहमी का ज़ौक और माह मुबारक रमज़ान है, कुरान की आयत पे गौर कर रहे हैं, और एक आयत भी अगर माह रमज़ान में पढ़ ली तो पूरा कुरान पढ़ने का सवाब, और अगर एक आयत भी समझ ली तो सारी ज़िंदगी कुरान पढ़ने का सवाब। तो हम एक आयत को समझने की कोशिश कर रहे हैं। आयत ज़रा देखिए, आयत में क्या है? फ़कद आतैना आला इब्राहिम अल किताब अल हिकमा। फौरन नहीं कहा वह मुल्क नजीमा, बल्कि कहा आतैना हम, दोबारा आतैना। तवज्जो, एक आतैना के जरिए से दो चीज़ों का जिक्र किया है, कुरान और हिकमत। दिक्कत है आपकी? एक आतैना के जरिए से कुरान और हिकमत, किताब और हिकमत का जिक्र किया। दोबारा बोला अल्लाह ने वह आतैना हम, और हमने इन्हें दिया है मुल्क नजीमा, अजीम मुमलिकत। यानी अल्लाह ने कुरान और नबूवत का जिक्र अलहदा किया है, इमामत का जिक्र अलहदा किया है। हमने इन्हें इमामत अता की है।
اور ان کا ملک عظیم بہت ساروں کی ملک مملکت اور ملک مالکیت حدوں میں اور بارڈروں میں محتاج اور محدود ہے. اس کے باہر یہ سکہ نہیں چلے گا, اس کے باہر یہ حکم نہیں چلے گا. یہ کون سا مالک ہے کہ جس کا ملک عظیم ہے, جو بارڈروں کا محتاج نہیں ہے, جو شناختی کارڈوں کا محتاج نہیں ہے, جو ویزے کا محتاج نہیں ہے. دنیا کے اس کونے میں بھی جو علی ان ولی اللہ پڑھتا ہے وہ بھی اسی مملکت میں رہتا ہے, اور دنیا کے اس کونے میں جو علی مولا کا یاد کرتا ہے وہ بھی اس مملکت میں رہتا ہے. اس مملکت کا نام ولایت علی ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. بلندتر صلوات پڑھیں گے محمد وآتینا ہم ملکاً عظیماً, اور ہم نے انہیں عظیم مملکت عطا کی ہے. یہ جو عظیم مملکت ہے اسے کہتے ہیں ولایت علی, اسے کہتے ہیں امامت اہل بیت. یہ دلوں پر حکومت کرنے کے لیے آئے ہیں, یہ ذہنوں پر حاکم بنا کر بھیجے گئے ہیں. کوئی اگر کسی قید خانے میں بھی ہو تو وہ علی کی محبت میں آزاد ہوتا ہے. کوئی جا کے پوچھے مختار ثقفی سے, کوئی جا کے دریافت کرے میں سمے تمار سے کہ تمہارے پیروں میں تو زنجیریں تھیں مگر تمہارا ذہن کتنا آزاد تھا. جو علی والا ہوتا ہے وہ اسیر ہوتا ہی نہیں ہے, وہ انتہائی پریشانی کے ایام میں بھی آزاد نظر آتا ہے. اور میں ایک جملہ یہ کہہ چکا ہوں, سوشل میڈیا کا دور ہے عزیزو, معاشرے میں مجھے فقیر مل نہیں رہے, آپ کو ملے تو مجھے ملوائیے. یہ جو روڈوں پہ چوکوں پہ مانگنے والے ہوتے ہیں یہ فقیر نہیں ہیں, یہ ذلیل ہیں. ہاں فقیر وہ ہوتا ہے جو اپنے مولا پہ اعتماد بانٹتا ہو. فقیر مانگنے والے کو نہیں کہتے, فقیر دینے والے کو کہتے ہیں, جو اپنے مولا پر یقین بانٹتا ہو, اعتماد بانٹتا ہو, مولا پر حوصلہ بڑھاتا ہو. فقیروں کو دیکھ کر میں چار دفعہ سوچوں گا کہ یہاں کچھ بولوں یا نہ بولوں, مگر یہ فقیر ہے نا, یہ چوک پہ کھڑے ہو کے کہے گا علی کا پہلا نمبر. جی آج نہیں کل علی علی کہیں گے. یہ فقیر بازاروں میں کہہ رہا ہوتا ہے, اسے اس سے غرض نہیں ہوتی کہ کوئی مجھے تھپڑ مارے گا یا مجھے دھکا دے گا. اور یہ تو تھپڑ اور دھکے کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں, ان کے ماتم کرنے کا بھی یہ طریقہ ہوتا ہے. یہ جو کیفیت ہے نا آزادی کی, علی مولا جس کا حاکم ہو جائے اسے کوئی اسیر نہیں بنا سکتا. لہذا آپ دنیا میں کم ضرور ہیں, آپ کی تعداد دنیا میں کم ضرور ہے, مگر آپ جیسا آزاد منش کوئی نہیں ہے. اور یہ جو آپ کو نعمت اللہ نے عطا کی ہے, اس نعمت پر ہم جتنا اس کا شکر ادا کریں کم ہے. دقت چاہوں گا یہاں, اس ذات کی محبت نے ہمیں اعتماد بخشا ہے جس کی فضائل کے باب میں سمندر بھی چھوٹا پڑتا ہے. فرماتے ہیں لو ان الریاض اقلامن, سرکار کا فرمان, اگر ساری دنیا کے درختوں کو قلم بنا دیا جائے, ول بہارا مدادن, اور سارے سمندروں کو روشنائی بنا دیا جائے, ول جننا حسابن, اور ساری دنیا کے جن بیٹھ کر حساب کریں گنتی کریں, ول انسا کتابن, اور سارے انسان بیٹھ کر انہیں لکھنے لگیں, ما احسو فضائل علی ابن ابی طالب. صلوات پڑھیں محمد و آل. خوشبو نہ آئے جس سے وہ قابض سب پھول ہے. سب نے سنا ہے صاف یہ
فرمایا فضل علی حضرت علامہ ڈاکٹر محمد حسن محمد حسین اکبر صاحب کی صحت و سلامتی اس ادارے کی ترقی کے لیے بلند تر صلوات پڑھیں۔ تھک تو نہیں رہے میری باتوں سے؟ مجھے بے مشکل 10 سے 15 منٹ میں آپ کو آپ کی عبادت کو اپنی عبادت کو مکمل کرنا ہے۔ فضل علی سرکار کا فرمان، فضل علی علی ہذہ الامہ کا فضل شہر رمضان علی سائر الشہور، علی کی فضیلت اس امت پر ایسی ہے جیسے سارے مہینوں پر ماہ رمضان کو فضیلت، سید الشہور ہے، سب مہینوں کا سید ہے۔ اچھا، اس حدیث مبارکہ کو مکمل کرنے سے پہلے میں ایک جملے کا سہارا چاہ رہا ہوں۔ بحث یہی ہے نا کہ علی افضل ہیں یا نہیں، جن کے لیے لفظ افضل ہی استعمال نہ ہوا ہو، جن کے لیے لفظ فضیلت ہی استعمال نہ ہوا ہو، انہیں امت نے با فضیلت بنا دیا، اور جنہیں نبی کہہ کے جا رہے ہیں کہ علی سے بڑا فضیلت والا ہے ہی نہیں، اس کی فضیلت میں فضل علی علی ہذہ الامہ کا فضل شہر رمضان علی سائر الشہور، علی کی فضیلت میری امت پر ایسی ہے۔ اچھا، امت مصطفیٰ امت ابراہیمی سے افضل ہے، امت مصطفیٰ حضرت موسیٰ کی امت سے افضل ہے، ساری امتوں سے افضل امت پر افضل کو علی کہا جاتا ہے۔ دقت ہے؟ فضل علی علی ہذہ الامہ کا فضل شہر رمضان علی سائر الشہور، علی کی فضیلت اس امت پہ ایسے ہے جیسے سارے مہینوں پر ماہ رمضان کو فضیلت حاصل ہے۔ پھر سرکار نے فرمایا، شاید یہاں واضح نہ ہوا ہو کسی سننے والے پر، گنجائش تو نبی نے نہ سمجھنے کی چھوڑی نہیں کہ کوئی یہ کہہ دیجیے مجھے سمجھ میں نہیں آئی بات۔ پھر آگے ارشاد فرمایا، فضل علی علی ہذہ الامہ کا فضل لیلت القدر علی سائر اللیالی، علی کی فضیلت اس امت پر ایسی ہے جیسے شب قدر کو ساری راتوں پر فضیلت۔ پھر سرکار نے فرمایا، فضل علی علی ہذہ الامہ کا فضل یوم الجمعہ علی سائر الایام، علی کی فضیلت اس امت پر ایسی ہے جیسے جمعے کے دن کو سارے دنوں پر فضیلت ہے۔ مولا نبی بار بار فرما رہے ہیں علی کو فضیلت حاصل ہے، علی کو فضیلت حاصل ہے، علی کو عظمت حاصل ہے۔ تھکے نہیں بیٹھے تو جملہ کہوں، مجھ طالب علم سے اگر کوئی پوچھے کہ آپ اتنے عرصے سے مجالس پڑھ رہے ہیں، آپ نے سرکار کی سیرت سے کیا سمجھا؟ نبی مکرم نے 63 برس کی نبوی زندگی میں، ہم 63 برس کی نبوی زندگی مانتے ہیں، ظاہری زندگی سرکار کی 63 برس کی نبوی زندگی ہے، 23 سال کے نبی نہیں تھے۔ جو آپ سے کہیں نا کہ 40 سال کے بعد نبی ہوئے، ان سے آپ کہہ دیا کریں کہ تمہیں آنے میں 40 سال دیر لگی ہے، وہ اس وقت بھی نبی تھے جب کچھ نہیں تھا۔ تو اگر مجھ طالب علم سے کوئی کہے کہ آپ نے نبی کی سیرت پر بہت کچھ سوچا، پڑھا، مطالعہ، نوٹس بنائے، تقریروں کی تیاریاں کیں، تو سرکار کی سیرت سے متعلق یہ بتائیے کہ نبی کی زندگی کن چند الفاظوں میں سیرت کو خلاصہ کیا جا سکتا ہے؟ مثلا آپ کو مائک دے دیا جائے اور کہا جائے جی صرف 1 منٹ ہے، سیرت بیان کیجئے۔ ہوا تھا نقن صاحب کو بلا لیا تھا ایک یوم حسین میں، اور یوم حسین کا عنوان یہ تھا کہ کربلا نہ ہوتی تو کیا ہوتا،
बड़ी बड़ी तकरीरें हो गई। नक्कन साहब का जब टाइम आया तो एक मिनट रह गया था। उन्होंने कहा हुजूर अजान का वक्त हो रहा है, बस एक मिनट में कुछ फरमा दीजिए। तो वो माइक पर आए और सेमिनार के मुताबिक जुमला बोला। सेमिनार का उनवान ये था कि करबला ना होती तो क्या होता। तो नक्कन साहब ने माइक लिया, बिस्मिल्ला पढ़ के कहा करबला ना होती तो जुमे की नमाज बुध को होती है। भाई सलवात पढ़ लें मोहम्मद व आले मोहम्मद। अब अगर मुझ तालिब इल्म से कोई ये कहे कि दो मिनट रह गए आपके पास, एक मिनट रह गया है, बताइए सरकार ने सीरत में, सरकार की सीरत से आपने क्या समझा, एक मिनट में बताएं, तो मैं एक मिनट में ये कहूंगा कि मेरे नबी सरकार ने सारी जिंदगी या अल्लाह समझाया या अली समझाया। सलावत पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। एक और सलावत नबी की जात पर। चाहते ये हैं, चाहते ये हैं कि अली की मोहब्बत हाकिम हो जाए। याद रहे मेरे बच्चों जवानों, अगर आप अपनी जगह बनाना चाहते हैं ना किसी माशरे में, किसी इदारे में, किसी माहौल में, तो जगह बनाने के वो तरीके ना अपनाना जो हजरत यूसुफ के भाइयों ने अपनाए कि किसी की टांग खींच लो, किसी को यहां से ले जाके कहीं फेंकाओ तो वो होगा नहीं तो फिर हम होंगे। अबरार भाई, हजरत यूसुफ के भाइयों ने क्या किया, वो काम ना करना मेरे बच्चों जवानों, में नसीहत कर रहा हूं जाफरी साहब, वो काम ना करना जो हजरत यूसुफ के भाइयों ने किया। हमारे यहां एक इंतहाई गलत फहमी है बैठी हुई है कि इस इदारे की सदारत तो मुझे जब मिलेगी जब सदर साहब को कुछ होगा, और सदर साहब को कैसे हो कुछ, माशाल्लाह अच्छा खिलाई पलाई है, तो वो तो कहीं जाने वाले हैं नहीं, तो बस जब वो जाने वाले नहीं है तो हम भी आने वाले नहीं हैं, तो फिर क्या किया जाए। तो फिर ये यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों की रविश है कि अगर तुम हटा नहीं सकते, यानी वो हट नहीं सकते, तो फिर हटा दो। और फिर क्या किया, कहा कि उख्तलू यूसुफा वबित्रहू अरजन, हम यूसुफ को कत्ल कर देते हैं और किसी दूर ज़मीन पे ले जाके, कहीं दूर दराज इलाके में ले जाके फेंक देते हैं। तो उन्होंने ऐसे ही किया कि हज़रत यूसुफ को कुएं में फेंक कर आ गए। तो ये भी मोहब्बत हासिल करने का, दिलों में जगह बनाने का एक तरीका है जिसे कुरान ने बयान किया है, मगर इंतहाई नाकाम तरीका है, इंतहाई, हाँ इंतहाई ना, कुछ भी नहीं हुआ, जगह कहाँ बनी, मकसद कहाँ हासिल हुआ, इंतहाई नाकाम तरीका है, इंतहाई मज़मूम तरीका है किसी के दिल में जगह बनाने के लिए, किसी के को दिल से निकालना ये अच्छा काम नहीं है। फिर क्या करें भाई कि हमारा मकाम किसी माशरे में बन जाए, जी हमारा मकाम किसी इदारे में बन जाए, क्या करें, वही करें जो अली ने किया है। कुरान, मैं आपको कुरान सुना रहा हूं, मौला अली की रविश क्या है, इन्नल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात सयजअलुहुमुर्रहमानुवुद्दा, तुम मोमिन अच्छे बन जाओ और बाकिरदार अच्छे बन जाओ, फिर अल्लाह तुम्हारी मोहब्बत दिलों में डालेगा। सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। यानी मैं और आप अगर अच्छे मोमिन बन जाएं, मैं और आप अगर अच्छे बाकिरदार बन जाएं, तो फिर अल्लाह हमारी मोहब्बत लोगों के दिलों में डालेगा। मैं और आप कुछ भी बन जाएं, मोमिन रहेंगे, अमीर मोमिनीन नहीं कहलाएंगे। मैं और आप कितने ही बाकिरदार बन जाएं, मगर हमारी जरबत सकलैन की इबादत पर भारी नहीं होगी। अली अली है, हम हैं। सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। मौला की मोहब्बत जो लोगों के दिलों में है, ये अल्लाह ने डाली है। और जब अल्लाह, मैं दो आयतें पढ़ चुका हूँ इसी उनवान में, फ़कद आतैना आला इब्राहिम अल किताब अल हिकमा व आतैना हुम मुल्कन अज़ीमा, ये अल्लाह ने किया है। आतैना हुम, हमने अल्लामा आता हुम अल्लाह मिन फ़ज़ले, ये अल्लाह का फजल है। और यहाँ अल्लाह कह रहा है कि अगर कोई मोमिन हो जाए और बाकिरदार हो जाए तो सैयजअलुहुमुर्रहमानुवुद्दा,
तो फिर रहमान वुद्दा मोहब्बत करार देता है उनके दिलों में उसकी के जो मोमिन और बाकिरदार होता है। तो मेरे बच्चों, जवानों, कमसिन साथियों, एक फार्मूला लेके चले जाओ, जो करोगे वो खुलूस की बुनियाद पर। नमाज रोज़ा तो वैसे ही कुर्बतन इल्लल्लाह होता है, नौकरी भी कुर्बतन इल्लल्लाह हो, पढ़ाई भी कुर्बतन इल्लल्लाह हो, वालदैन को खुश करना भी कुर्बतन इल्लल्लाह हो, किसी परेशान का मसला हल करना भी कुर्बतन इल्लल्लाह हो। किसी के इयादत करने आए हैं इसलिए नहीं कि वो आए थे तो हम भी जाएं, ये रियाकारी है और ये शिर्क है। नहीं, वो आए नहीं थे तब भी हम जाएंगे, ये है बाकिरदार होने का एक उनवान। जब इंसान ईमान और अमल साहले में मजबूत हो जाए तो फिर अल्लाह का काम है कि अल्लाह लोगों के दिलों में मोहब्बत डालता है। सारे रस्ते तारीफ़ करते आए हैं विकार जैदी साहब की, उनकी खूबियाँ, उनके आदात अतवार, उनका ख़ानदान के अंदर, रिश्तेदारों में, दोस्तों में उनका किरदार, और यही चीज़ तो है हमारे पास, सरमाया यही है जी। सैयद विकार हुसैन जैदी के पास इस वक्त नोट, गाड़ी, बंगला नहीं है, मगर इज्जत है जो वो अपनी यहाँ छोड़ कर गए हैं। तो वो इंसान जब हासिल करता है कि जब बाईमान भी हो और बाकिरदार भी हो, बाईमान और बाकिरदार होने के बड़े नतीजे हैं। सवाल किया गया है ज़मनन के, कहते हैं कि सैयदा का जनाजा वो खलीफा वक्त ने पढ़ाया, तो ये रिवायत खुद अहले सुन्नत के नज़दीक ज़यीफ़ है। खुद अहले सुन्नत ने इसका जवाब दिया हुआ है, नेट पर मौजूद है, ख़ास तौर पर वो जो हमारे इलियास नहीं यार यासीन कादरी साहब, यासीन कादरी साहब का क्लिप ढूंढ लीजिए, तो उन्होंने बड़े मुदल्लल अंदाज से इसका जवाब दिया हुआ है, अपनी ही किताबों से साबित किया हुआ है कि सैयदा का जनाजा हज़रत अबू बकर ने पढ़ाया, उसको उन्होंने रद्द किया है और कहा है कि ये ज़यीफ़ बात है, ख़ुद हमारे नज़दीक ज़यीफ़ है, उनके नज़दीक ज़यीफ़ है। सैयदा का जनाजा तो रात में उठा था, सैयदा का जनाजा मौला अली ने पढ़ाया था। अज़ादारों, मैं देख रहा हूँ कि आपकी आंखों में आंसू आ गए हैं। हक है कि अहले बैत पे ऐसे रोया जाए जैसे रोने वालों का हक हो, जिनकी खातिर कायनात बनी। एक बाप की मजलिस है तरहीम, जिनकी खातिर कायनात बनी, उनके जनाजों का हाल सुनाऊं? ये ज़मीन उनकी वजह से ठहरी हुई है, यह आसमान उनकी वजह से तना हुआ है, ये दरियाओं की रवानी, ये चांद सूरज की चमक, ये सितारों की रौनक, ये हवाओं के अंदर और खुशबुओं के अंदर ताजगी, ये सब जिनकी वजह से है, उन पंजतन के जनाजों का हाल सुनिए। जो रोना चाहते हैं अपनी आवाज़ों को आज़ाद करेंगे, जिनके मज़हब में रोना जायज़ है वो तकल्लुफ़ ना करें। पंजतन का पहला जनाजा रसूलुल्लाह का जनाजा, जी जी, जब सैयदा फरमाती हैं कि जब बाबा की रहलत होने लगी तो जिब्रील जन्नत से 5 कफन लेकर आए, 5 हनूत लेकर आए, और कहा ये या रसूलल्लाह, ये आपके 5 पंजतन के कफन हैं, और हर एक कफन का जिब्रील ने बताया कि ये किसका है और ये किसका है। कफन वहाँ से आया है, हम भी करबला से कफन इसी ले लाते हैं कि हमारी जन्नत तो करबला है, पंजतन का कफन जन्नत से आया। नबी को कफन दिया, मगर कितने लोग सरकार के जनाजे में थे? आज सिर्फ लाहौर के अंदर करोड़ों लोग नबी का कलमा पढ़ते हैं, लेकिन नबी के जनाजे में 11 आदमी थे। नबी का जनाजा इस कैफियत में दफना दिया गया। उम्मत को मौला अली पर एतराज़ हुआ कि अली ने हमारा इंतज़ार नहीं किया, मौला ने खुद इरशाद फरमाया कि मैं किसी का मोहताज नहीं था, मैं अहले बैत हूँ, वारिस हूँ, गुस्ल कफन देना मेरी जिम्मेदारी थी, मैंने अपना फरीज़ अदा किया है।
कुछ मुद्दत के बाद इस घर में दूसरा जनाजा हुआ। वो जनाजा 75 दिन बाद हुआ या 95 दिन बाद हुआ, वो जनाजा नबी की इकलौती चहीती बेटी फातिमा जहरा का जनाजा। सुनेंगे जनाबे जहरा के जनाजे में 4 आदमी हैं। गुर्बत देखिए, घर की बात है, वतन में हो रहा है। ऐसा नहीं हुआ कि किसी शहर में गए हुए थे, वहां कोई मिलने वाला नहीं था, अपने ही घर में 4 लोग हैं सैयदा के जनाजे। अजरकमल अल्लाह। जब सैयदा की शहादत हो रही थी तो कभी इमाम हसन को बुलाया, कुछ नसीहतें वसीयतें फरमाईं, मौला अली को बुलाया वसीयतें फरमाईं, आखिर में फरमाया मेरी जैनब को मेरे हुजरे में भेज दे। क्या सिन है जनाब जैनब का? 4 साल से कम, 4 साल से कम। छोटे बच्चों की माँ जब मर रही होती है ना, उसकी हालत गैर हो रही होती है, उसकी सारी फिक्र ये होती है कि मेरे बच्चों का क्या बनेगा। जी, जैनब को मेरे हुजरे में भेज दें। जनाब जैनब आई, फरमाया बेटा ये संदूकचा उठा के लाओ। बीबी संदूकचा उठा के लाई तो उसमें कफन रखे हुए थे। जैनब क्या है बाबा? बेटा क्या है? कहा अम्मा इसमें कफन रखे हुए हैं। क्या एक एक मुझे दिखाती रहो तो मैं बताती रहूँ कि कौन सा कफन किसका है। एक कफन देख के कहा इन्हीं दिनों में तुम्हारे बाबा घर में आएंगे और तुमसे कहेंगे कि अम्मा जहरा का कफन दे दो। अजरकमल अल्लाह। तो ये कफन तुम मेरा वाला बाबा को दे देना। दूसरा कफन देख के फरमाया कुछ मुद्दत के बाद तुम्हारा भाई हसन आके तुमसे कहेगा बहन जैनब बाबा अली का कफन दे दो। अजरकमल अल्लाह। तो ये कफन तुम्हारे बाबा अली का है। फिर कुछ मुद्दत के बाद तुम्हारा भाई हुसैन आके तुमसे कहेगा कि भाई हसन का कफन दे दो, तो ये तुम्हारे भाई हसन का कफन है। अब आखिरी कफन रह गया था आज़ादारों। जनाब जहरा ने आखिरी कफन को देखा, गिरिया किया और जनाब जैनब से फरमाया ये भी भाई हसन का कफन है। जनाब जैनब ने फरमाया अम्मा भाई हुसैन का कफन कहाँ है? फरमाया हुसैन का कफन जन्नत से नहीं आया, मेरा बच्चा बगैर कफन के दफनाया जाए। अजरकमल अल्लाह, अजरकमल अल्लाह। गिरिया हो गया, मजलिस हो गई। एक बाप की मजलिस है, तरहीम मजलिस तरहीम है। मैं इन भाइयों से इन बच्चों से कहूँगा कि ज़रा अपने जहनों को करबला ले आओ। जहाँ एक बाप के जनाजे पे बेटा आया है, बाप हुसैन इब्ने अली, बेटा सैयद ज़ैनुल आबिदीन सैयदुस साजदीन। अल्लाह किसी बेटे को बाप का ऐसा जनाजा ना दिखाए। इमाम सज्जाद से लाशा पहचाना नहीं जा रहा था। सख्त जुमला कह रहा हूँ, सख्त जुमला कह रहा हूँ। इमाम की पसलियाँ कमर से निकल रही थी। इमाम के बदन मुबारक पर घोड़े दौड़ाए, बेटा पहचान नहीं रहा था। बाबा को देख देख कर हालत गैर हो रही थी। ऐसा लगता था जैसे अभी इमाम की रूह परवास कर जाएगी। जनाबे जैनब ने फुपियों का किरदार, बहनों का किरदार, जनाबे जैनब ने खुद को ऊंट से गिरा दिया। जैसे गिरी ना तो इमाम सज्जाद आगे बढ़े, फुपी को सहारा दिया। पूछा पूरी फुपी अम्मा ये क्या हुआ? फरमाया पहले तुम बताओ तुम्हारा क्या हाल है। का दो कदम आगे आई और बाबा का लाशा देखी है। अब जो लाशा जैनब ने देखा ना, अल्लाह किसी बहन को भाई का ऐसा लाशा ना दिखाए। लाशा देख कर फरमाने लगी अंता अखी जैनब, क्या तुम ही जैनब के भाई हुसैन हो? और फिर लाशे के घर चक्कर काटना शुरू किए। इमाम सज्जाद ने पूछा फूफी अम्मा क्या देख रही हैं? कभी पाइती आकर कुछ देखती हैं, कभी सरहाने आकर देखती हैं। फरमाया फूफी अम्मा क्या देख रही हैं? फरमाया सालिम जगह ढूंढ रही हूं जहां बोसा दे सकूं। मगर इमाम के बदन पर जैनब को सालिम जगह नजर नहीं आई तो कटी हुई गर्दन का बोसा दिया, मदीने की तरफ रुख किया। सल्ला सल्ला अलैका या रसूल अल्लाह, ए नाना ये आपका हुसैन है जिसे खाक और खून में गलतान कर दिया। अल्लाह लानतुल्लाह अला कौमिल ज़ालिमीन फ़सयअलमु लज़ीना ज़लमू अय्यमुन क़लबिन यनक़लिबून। या अल्लाह इन आवाज़ों पर रहमत नाजिल फरमाए, रोने वालों की तौफीकात में इजाफा फरमाए, मरहूम मग़फ़ूर के दर्जात को बुलंद फरमाए, उनकी कोताहियों से दरगुजर फरमाए, इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमाए। मज़ीद एक सूरह फ़ातिहा सैयद विकार हुसैन ज़ैदी।
ابن سید زوار حسین زیدی رحم اللہ من قرأ الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن الرحیم.